तो मैं बाज़ार से चिकन लेके आ गया था और मेरे पापा ने बोला आज वो अपने हाथों से बना के हमको चिकन खिलाएंगे। तो वो पहले मैरिनेट कर रहे हैं हल्दी डाल के। अब इसमें हम तेल डालेंगे, कुछ लोग दही भी डालते हैं, बट हम बिना दही के इसको मैरिनेट करते हैं। पता नहीं इसका टेस्ट कैसे होगा, बट मेरे पापा अच्छा ही चिकन बनाएंगे ये मुझे लगता है। कि आपने भी अपने पापा के हाथ का चिकन खाया है? अगर हाँ तो इस वीडियो पे कमेंट करें।